नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टारगेट एसएससी एग्जाम्स में। हम आपके लिए सामान्य विज्ञान का लेवल नंबर 4 लेकर आ चुके हैं। अगर आप लोग रेलवे एनटीपीसी, ग्रुप डी और एसएससी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या फिर तैयारी कर रहे हैं किसी स्टेट लेवल एग्जाम्स की और पढ़ते सामान्य विज्ञान, तो दीजिए 40 में से 30 क्वेश्चन का आंसर। तभी पता चलेगा कि आप लोग कितनी मेहनत और लगन से तैयारी कर रहे हैं। सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लास्ट तक देखेंगे, प्रत्येक क्वेश्चन के साथ साथ कमेंट करके अपना अपना आंसर जरूर देंगे और वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर शेयर भी जरूर करेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स के पास, ताकि आपके दोस्त भी अपनी तैयारी को बेहतर बना सके और आपके साथ साथ आपके दोस्त भी सफल हो सके। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ में ऑन कर लेंगे बेल आइकन को, ताकि हमारे आने वाले वीडियोस की, अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंचती रहे और आप लोग स्टार्टिंग से वीडियोस का फायदा उठाते रहें। तो चलिए दोस्तों, क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हमारा आज का पहला क्वेश्चन है कि मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत 2 बार विकसित होते हैं? कितने होते हैं? बिल्कुल कितने होते हैं? 20, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पित्त जमा होता है कहाँ पे होता है दोस्तों? कहाँ होता है जी? पित्ताशय में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारे पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? किसके कारण होता है जी? बिल्कुल हीमोग्लोबिन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा पे राइट आंसर हो जाएगा, हीमोग्लोबिन। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे जी फटाफट। देखिए, हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? किसका है जी? बिल्कुल आरबीसी का, यानी कि रेड ब्लड सेल, ऑप्शन नंबर ए हमारा पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? कहाँ होता है जी? बिल्कुल अस्थि मज्जा में, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देखिए, मानव शरीर के अंदर रक्त निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है? किसकी कमी के कारण जी? किसकी किसकी उपस्थिति के कारण दोस्तों? बिल्कुल किसके? हिपेरिन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारे पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेंगे, देखिए, एग्रोस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? किसका करते हैं? जी बिल्कुल घासों का, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देखिए, मार्च गैस के नाम से जाने जाती है कौन सी गैस? कौन सी गैस होती है जी? बिल्कुल मीथेन गैस, ऑप्शन ए हमारे पे राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दूध का पीएच मान कितना होता है? कितना होता है? 6.4, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस विटामिन की कमी से जनन क्षमता क्षीण हो जाती है? किस विटामिन की कमी से? विटामिन ई, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सर सीवी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार कब प्राप्त हुआ था? सर सीवी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार कब प्राप्त हुआ था जी? बिल्कुल कब हुआ था? 1930 में, 1930 में, ऑप्शन नंबर बी हमारा भी बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देखिए, रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करता है? क्या करता है जी? उपरोक्त सभी, यानी कि अल्फा, बीटा और गामा किरणें, ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देखिए, निम्नलिखित में से कौन वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा भंडार है?
कौन है? सौर ऊर्जा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेंगे। परमाणु के नाभिक में निम्न कण होते हैं। कौन से होते हैं जी? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा भी बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया था? किसने समझाया था दोस्तों? लेमार्क ने, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा पे राइट आंसर हो जाएगा, लेमार्क ने। ठीक है जी, ऑप्शन नंबर बी हमारा पे राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन लेंगे। बल गुणनफल है किसका है? किसका होता है दोस्तों? द्रव्यमान और त्वरण का, यानी कि ऑप्शन नंबर है हमारा, ऑप्शन नंबर ए हमारा पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए वायुमंडल में कौन सी नोबेल गैस नहीं पाई जाती है? कौन सी? रेडॉन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी रेडॉन यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पीतल कौन सी धातु का मिश्रण है? पीतल कौन सी धातु का मिश्रण है? किसका होता है? जो बिल्कुल किसका होता है? तांबा और जस्ता, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, कांसा निम्न में से किसका मिश्रण है? कांसा निम्न में से किसका मिश्रण है जी? किसका है? तांबा और टिन का, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, तांबा और टिन का। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रथम जीव की उत्पत्ति हुई थी। प्रथम जीव की उत्पत्ति हुई है जी, क्या है? जल में, ऑप्शन नंबर सी जल में, ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, चेचक के वैक्सीन को सर्वप्रथम किसने तैयार किया? किसने तैयार किया? जेनर ने, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, जेनर। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे कठोर कौन है? कौन है जी? जी बिल्कुल, कौन है? हीरा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हीरा हमारा पे बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन लेंगे। देखिए, आरडीएक्स का पूर्ण रूप क्या है? क्या है दोस्तों? रिसर्च एंड डेवलप्ड एक्सप्लोसिव, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, पीएच मान का निर्धारण किसने किया? किसने किया था? किसने किया दोस्तों? यानी कि किसने किया था? सोरेंस, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा जी, सोरेंस, सोरेंसन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अक्रिय गैसों की खोज किसने की थी? किसने की थी? रैमजे, ऑप्शन नंबर सी रैमजे हमारा भी बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, सोडियम धातु को डुबा कर रखा जाता है। किस में डुबा कर रखा जाता है दोस्तों? जो बिल्कुल किस में? क्रोसिन में, ऑप्शन नंबर सी क्रोसिन हमारा भी बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। पेट्रोल का मिश्रण है। पेट्रोल एक मिश्रण है, किसका होता है दोस्तों? किसका होता है? हाइड्रोकार्बन का, ऑप्शन नंबर डी हाइड्रोकार्बन हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या है? क्या है दोस्तों? जी बिल्कुल क्या है? मैग्नीशिया हाइड्रोक्साइड, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। अगला क्वेश्चन देखेंगे।
क्वेश्चन है, शुद्ध जल होता है, शुद्ध जल कौन सा होता है दोस्तों? शुद्ध जल होता है, कैसा होता है दोस्तों? कैसा होता है? बिल्कुल उदासीन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, उदासीन। वो ना अम्लीय होता है ना क्षारीय होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेंगे। क्वेश्चन है, डायनामाइट डायनामाइट में मुख्य रूप से पाया जाता है, क्या पाया जाता है दोस्तों? क्या पाया जाता है? नाइट्रोग्लिसरीन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें। प्याज एवं लहसुन में गंध किसके कारण होती है? किसके कारण होती है दोस्तों? जो किसके कारण? पोटेशियम के कारण, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा पे बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, पोटेशियम के कारण। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, समुद्री जल में नमक किस विधि द्वारा तैयार किया जाता है? किस विधि द्वारा? वाष्पीकरण, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, वाष्पीकरण। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? क्या है दोस्तों? जो बिल्कुल क्या है? मर्क्यूरिक सल्फाइड, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, फ्रियोन का रासायनिक नाम क्या है? फ्रियोन का रासायनिक नाम क्या है? क्या है दोस्तों? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अगला क्वेश्चन है, तड़ित चालक बनाए जाते हैं, तड़ित चालक बनाए जाते हैं किससे? किससे बनाए जाते हैं दोस्तों? तांबे से, तांबे का, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, तांबे का। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, लिफ्ट की खोज किसने की थी? लिफ्ट की खोज किसने की थी? जी बिल्कुल किसने की थी? ओटिस ने, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए, वेंचुरीमीटर को ज्ञात करते हैं, वेंचुरीमीटर से क्या ज्ञात करते हैं दोस्तों? क्या करते हैं? जो बिल्कुल क्या करते हैं? जल के प्रवाह की दर, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर डी हमारा भी राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्मांड में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? कौन सा पाया जाता है? हाइड्रोजन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, जब बर्फ पिघलती है तो इसका क्या होता है? इसका आयतन क्या रहता है दोस्तों? जब बर्फ पिघलती है तो इसका आयतन घटता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक क्या रहता है? दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक बढ़ता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों, ये थे हमारे आज के इस लेवल के क्वेश्चन जो कि समाप्त हो चुके हैं। फ्रेंड्स, जाने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स के पास, ताकि आपके साथ साथ आपके दोस्त भी अपनी तैयारी को बेहतर बना सकें। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ में ऑन कर लेंगे बेल आइकन को, ताकि हमारे अपकमिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुँचते रहे और आप लोग वीडियोज़ का स्टार्टिंग से फ़ायदा उठाते रहें। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।